हादसा हमारे महाराष्ट्र में हो रहा है मुझे गवर्नमेंट से एक रिक्वेस्ट करनी है कि ऐसे लोगों को फांसी मिलनी चाहिए 100 परसेंट फिर वो कोई भी समाज का रहो कोई भी कास्ट का रहो कोई भी रिलीजन का रहो उनको बीच चौड़ाहे पे डेट एक टाइम सेट करके उनको सबके सामने फांसी देखे उसकी वीडियो है ना अपलोड करना चाहिए ताकि नेक्स्ट टाइम कोई करे नहीं और खाली फांसी नहीं पहले उनको थर्ड डिग्री देना चाहिए उसके बाद में फांसी यार देखो बच्ची का क्या हाल किया है उसके माँ बाप उसकी फैमिली क्या सोच रहे होंगे वो बंदे का नाम है दाऊद शेख, दाऊद शेख ये देखिए उसकी फोटो हैवान देखिए इसको कहते हैं हैवानियत ये इंसान लगी नहीं रहा है मुझे तो किसी एंगल से शक्ल से इंसान लगी नहीं रहा है ये हैवान लोग हैं। ये कैसे कर सकते है यार महाराष्ट्र गवर्नमेंट से मेरी और पूरे इंडिया से यार मेरी रिक्वेस्ट है आज से करते में यार इसको छोड़ना मत इसको छोड़ना मतलब इसको थर्ड डिग्री देना जितने डिग्री सब देना इसको और इसको बुरी तरीके से हटका देना मतलब इसको फांसी होनी चाहिए यार लेकिन डायरेक्ट फांसी नहीं मतलब एक लेसन बना दो लोगों के लिए एक एग्जाम्पल होनी चाहिए पूरे इंडिया में कोई भी मतलब स्टेट रहो उन लोग के लिए एग्जाम्पल होनी चाहिए कि हैवानियत के है लिए यही एक सजा डायरेक्ट फांसी नहीं देखिए मैं चाहता हूं कि जितने भी हमारे हायर गवर्नमेंट है हायर अथॉरिटी वो इस पर एक्शन ले वो एक्शन तो लेंगे जरूर मुझे पता है लेकिन ऐसा मतलब आप जेल में उसको डालोगे खाली तो उसको यार क्या है वो तो बोलते ना बिना बिना कुछ किए उसको रोटी मिलेगी दो तो टाइम की वो क्या है दैट इज नॉट इम्पोर्टेंट दैट इज नॉट इम्पोर्टेंट उसको सजा दो उसको डिग्री दो वो रोना चाहिए भीख मांगना चाहिए मोट की या देखो किसी भी रिलीजन करो किसी भी कास्ट करो कहीं का कर भी रहो कोई भी रहो ये जो इसे हरकत करेगा ना उसको सिर्फ एक ही सजा देना चाहिए उसको डिग्री देना चाहिए और उसके बाद में उसको ना बड़े चौराहे पे ना फांसी से लटकाना चाहिए टू टू हैंड किल दैट ये वीडियो मतलब मैं जरूर इसको मतलब टैग तो करूंगा हमेशा की तरह लेकिन यार सोचिए आप समझिए और भी लोग बोले होंगे और बोलना भी चाहिए हैवानियत की हद पार कर है यार कभी कोई फ्रिज में डालता है कभी कोई बॉक्स में डालता है कभी कोई इतने बेरहमी से काटता है ये क्या है एक्शन लो ना यार एक्शन लो लगा तो दो फांसी को लटका दो डायरेक्ट फांसी नहीं फिर कह रहा हो तीसरी बार कह रहा हूं डायरेक्ट फांसी नहीं सबसे पहले उसको यशस्वी शिंदे हत्या प्रकरणातील हैवानास फाशीची थर्ड डिग्री देण्याची मुस्लिम समाजाकडून मागणी नवी मुंबईच्या शेजारील उरण मध्ये धक्कादायक घटना घडली यशस्वी शिंदे तरुणीची निर्गुण हत्या झाली शरीराची विटंबना चेहरा शरीर गुप्त अंगावर जखमा अडलून आल्या रायगड जिल्ह्यात ही बातमी वाऱ्यासारखी पसरली उरणसह संपूर्ण रायगड मधील नागरिकांमध्ये मोठ्या प्रमाणात रोष पसरला मुस्लिम समाजाकडूनही या नराधमास फाशी देण्यात आली पाहिजे अशी मागणी होत आहे रायगडचे मानवाधिकार मिशन अध्यक्ष श्री रसाद कर्दमे यांनी महाराष्ट्र शासनाला विनंती करत यशस्वी शिंदे क्रूर हत्याकांडावर तात्काळ कारवाई करत थर्ड डिग्री देऊन नराधमास फाशीची शिक्षा देण्यात यावी अशी मागणी केली आहे संपूर्ण महाराष्ट्राला आणि देशाला निरोप गेला पाहिजे जेणेकरून अशा हैवानांना धडा मिळालाच पाहिजे महाराष्ट्र वेदभूमीसाठी शहनवाज मुकादम रोहा ताज्या घडामोडी जाणून घेण्यासाठी आजच आपल्या महाराष्ट्र वेदभूमी न्यूज चॅनलला लाईक करा शेअर करा सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करायला विसरू नका